Hello, good morning students. How are you all? I hope you all are fine. Today in this chapter, we are going to learn the new chapter of SST, that is the beginning of settled life. Okay, this chapter is very important, and when you read the heading, so the beginning, matlab starting of settled life means we can say fixed life. Earlier, in the previous chapters, we have already discussed about the things that early humans were nomads. Matlab, they don't have the fixed home. They were roaming here and there for searching of food, even searching of the places where they can get the shelter and all that thing. But here in this chapter, we'll have to learn about the beginning of settled life. Beginning matlab starting, and settled matlab fixed life. Kaise dheere dheere karke un logon ne fixed life jeena start kiya, that we'll have to learn in this chapter. So first, two situations are there, and we'll have to learn that two situation, and with the help of that situation, we have to try to get the difference between that two situation, or we can say between that two stories. So first is Gomato. One beautiful morning around 12,000 years ago, young Gomato was preparing to go for hunting with his tribe. Now see, that was the time, and it was the morning time around 12,000 years ago. Matlab 12,000 year ago ki ek baat hai. It was a beautiful morning, and young Gomato was preparing to go for hunting. Now you know very well that if you are talking about the early humans, so they were hunters. Okay, hunter means, we had already discussed in the previous chapter, that hunters matlab shikar karna. You know very well ki jo early humans the, they were not eating the food which we are eating in a present days. वो लोग कुछ भी एनिमल को प्रे करके या तो हंट करके बर्ड्स जो होते थे उन लोगों को, या तो फिर रूट्स होते थे ट्रीज़ के, फ्रूट्स फ्लावर्स, वो ऐसे ही खाते थे. सो दे वो Gomato was preparing to go for hunting. प्रिपेयर करना मतलब वो प्रिपरेशन कर रहा था, तैयार हो रहा था. फॉर वॉट? हंटिंग के लिए. विथ हिज ट्राइब. नाउ वॉट इज ट्राइब? ट्राइब मतलब अ ग्रुप ऑफ पीपल, दोज who belong to a jungle area or backward area, that we can consider as a tribe. He was very enthusiastic and had prepared a weapon by tying a sharp stone to a stick. Now he was very enthusiastic, matlab very hard working we can say, bahut utsahi tha, and had prepared a weapon. Weapon matlab tool, hathiyar. By tying, tie karna matlab bandhna. Okay, sharp stone on a stick. You have in the picture, here one stick is there, and he tied a strong weapon here, or we can say sharp stone. His good companion matlab uska jo friend jo hum bol sakte hai, Golu the dog was also going with him, and so he felt safe and secure. Now see, we can say the importance of the dog from that time. Golu the dog was along with him. उनका जो एक बेस्ट फ्रेंड था गोलू, डॉग था वो भी उसके साथ था. एंड सो ही फेल्ट सेफ एंड सिक्योर. ही मीन्स गोलू. नाउ यू नो वेरी वेल दैट डॉग इज़ अ फेथफुल एनिमल. ओके, एंड द डॉग वॉज विथ हीम, सो गोलू फेल्ट सेफ एंड सिक्योर. ओके, उसको सेफ्टी और सिक्योरिटी फील हो रही थी. यू हैव अ पिक्चर हियर, Gomato एंड हिज फैमिली. सो यू कम टू नो, वो जो है वो अपना वीपन रेडी कर रहा है. सम वर लाइक दे वर सिटिंग नियर द फायर एंड दे वर डिस्कसिंग. ओके, दे डोंट हैव द फिक्स प्लेस, दे लिव्ड इन अ केव इन द जंगल एरिया दैट यू हैव इन द पिक्चर. Gomato's tribe had to wander every day for hunting. ट्राइब मतलब अ ग्रुप, कबीला जिसको हम बोल सकते हैं वो. सो दे हैव टू wandered every day. Wander मतलब घूमना. ओके, एवरी डे मतलब डेली फॉर हंटिंग, बिकॉज दे डोंट हैव द फूड, दे डिडंट हैड द फूड, दैट्स वाई वॉट दे हैड टू डू, दे हैड टू वंडर एवरी डे फॉर हंटिंग. पहले हंट करना पड़ता था, एंड देन आफ्टर वॉट एवर थिंग्स दे गॉट, दे ईट टुगेदर. दे डिड नॉट हैव अ परमिनेंट होम. डेफिनेटली वी हैड ऑलरेडी डिस्कस दैट दे डिडंट हैव परमिनेंट होम, मतलब उन लोगों के पास कोई रहने का परमिनेंट होम नहीं था. वेन एवर दे गेट द प्लेस, वो लोग वहाँ पे रहते थे. द रेसिडेंस चेंज्ड विद द चेंज इन सीजन. डेफिनेटली
their residence, मतलब their living place changed, मतलब change होना with the change in season, जैसे season में changes आते थे तो उन लोगों के जो residence थे वो भी क्या हो जाते थे, change. Why? Suppose वो open area में रहते हो, I'm just giving the example, तो rainy season में that was not the safe place for them, तो वो लोग क्या करते थे, दूसरे प्लेस पे शिफ्ट हो जाते थे. ओके, सो एज द सीज़न चेंज, मे बी ऐसा भी हो सकता है दैट इन अ विंटर सीजन डेफिनेटली टू मच कोल्ड इज देयर, सो दे हैव टू चेंज द प्लेस. दे स्टेड इन केव्स, कुक द मीट ऑफ एनिमल्स ऑन फायर एंड एट इट टुगेदर. नाउ सी, फ्रॉम दैट डे ओनली वी हैव द कॉन्सेप्ट ऑफ सोसाइटी, दैट इज़ अ ट्राइब. वॉट दे डिड, सो दे स्टेड इन द केव्स, मतलब गुफा में रहते थे. कुक्ड द मीट, मीट मतलब मांस, वो लोग मीट पकाते थे ऑफ एनिमल्स ऑन फायर. वी हैड ऑलरेडी डिस्कस इन द प्रीवियस चैप्टर दैट दे इन्वेंटेड फायर एंड इवन व्हील ऑल्सो एंड एट इट टुगेदर. जितना भी होता था वो लोग क्या करते थे, पहले कुक करते थे एंड देन आफ्टर दे एट इट टुगेदर. दे प्रोटेक्टेड देमसेल्व्स फ्रॉम द वाइल्ड एनिमल्स विद द हेल्प ऑफ फायर. एंड हाउ दे प्रोटेक्टेड देमसेल्व्स from the wild animals, so with the help of fire. Now that is the clear thing that कहीं पर भी जहाँ पर हम fire देखते हैं तो वहाँ पर कोई भी animal है वो तुरंत नहीं जाएगा. And आपको पता ही है कि early humans जो थे वो जो जंगल में रहते थे, तो definitely वहाँ पर जो wild animals है वो आने की response, मतलब जो हम बोल सकते हैं कि आ सकते हैं बहुत numbers में, तो fire के use से वो लोग क्या करते थे कि जो वाइल्ड एनिमल्स थे उससे वो लोग क्या वो करते थे, प्रोटेक्ट करते थे themselves विद द हेल्प ऑफ फायर. तो यहाँ से आपको क्वेश्चन हो सकता है दैट हाउ द अर्ली ह्यूमन प्रोटेक्टेड themselves फ्रॉम द वाइल्ड एनिमल, सो विद द हेल्प ऑफ फायर, फायर के यूज से. अपार्ट फ्रॉम द मीट ऑफ एनिमल्स दे ऑल्सो एड फ्रूट्स एंड रूट्स ऑफ द प्लांट. नॉट ओनली दैट दे यूज्ड टू ईट द मीट ऑफ द एनिमल्स बट दे ऑल्सो एड फ्रूट्स एंड रूट्स ऑफ प्लांट. वो क्या करते थे, फ्रूट्स भी खाते थे और जो भी प्लांट के रूट्स होते हैं वो भी खाते थे. दे वंडर्ड मेनली इन सर्च ऑफ फूड. फ्रॉम हियर ऑल्सो द क्वेश्चन इज देयर, मे बी इन द ट्रू फॉल्स और वी कैन से इन अ फिलअप्स दैट द अर्ली ह्यूमन वंडर्ड मेनली इन द सर्च ऑफ ब्लैंक. सो योर आंसर इज फूड, नॉट फॉर रेसिडेंस. ओके, क्लियर, इट शुड क्लियर इन योर माइंड कि वो लोग क्यों घूमते थे. तो द मेन पर्पज इज फूड ओनली, शेल्टर और रेसिडेंस वॉज नॉट द मेन पर्पज. ऑन देयर वे टू हंट दे हर्ड द साउंड ऑफ एन एनिमल फ्रॉम वन ऑफ द बुशेज. नाउ हम लोग बात कर रहे हैं गोमाटो और उसके ट्राइब की, तो वो लोग क्या कर रहे थे कि हंट मतलब शिकार पे जा रहे थे. एट दैट टाइम दे हर्ड द साउंड ऑफ एन एनिमल, वहाँ पे उन लोगों को एक एनिमल का साउंड सुनाई दिया. फ्रॉम वन ऑफ द बुश, बुश मतलब जो जंगल में झाड़ी होती है वहाँ से उन लोगों को एक आवाज़ सुनाई देता है. दे थ्रू अ बिग स्टोन एट द बुश विच सेवरली वाउंडेड द एनिमल. नाउ व्हाट हैपेंड, उन लोगों ने एक जो स्टोन था वो बुश की ओर फेंका एंड वाउंडेड द एनिमल. वाउंड होना मतलब हर्ट हो जाना, और एनिमल क्या हो गया, हर्ट हो गया. डेफिनेटली इवन इफ वी थ्रो एनी वीपन टवर्ड्स द एनिमल तो डेफिनेटली दे विल गोइंग टू वाउंड. तो वहाँ पे सेम सिचुएशन हुई. द बीस्ट ट्राइड टू रन अवे. बीस्ट मतलब बिग एनिमल, और वी कैन से ह्यूज एनिमल, बहुत बड़ा एनिमल. बट द एंटायर ग्रुप अटैक्टेड एंड किल्ड इट. एक जो उन लोगों का ट्राइब था वो सारों ने उसके ऊपर अटैक किया एंड किल्ड इट. लकीली इट वॉज अ बिग एनिमल एंड द एंटायर ग्रुप कुड हैव अ फीस्ट. डेफिनेटली जो एनिमल उन लोगों ने मार दिया वो बहुत बड़ा था एंड द एंटायर ग्रुप कुड हैव अ फीस्ट. फीस्ट मतलब पार्टी, मीन्स वी कैन से हियर फूड. ओके, तो क्या किया कि सारों ने मिलकर अटैक करके उसको मार दिया. एंड फॉर्चुनेटली it was a big animal and it was definitely the big animal, so entire group could have a feast. तो सारा जो group था उन लोगों के लिए क्या हो गया, खाना हो गया. So that was the family of Gomato. Now from here one more story is there, that is the family of Joma. So you have in the picture Joma and her family. So one girl is here, that is she is Joma, and with the help of fire she cooked some food. Then some of the men's are here and you can say the domestication of the animal also.
यहाँ पे एक जो है वो मिल्क जो है वो निकाल रहा है एंड सम आर वर्किंग. सो वी कैन से यहाँ से एग्जैक्टली जो सोशल लाइफ है वो स्टार्ट होती है और वी कैन से द बिगिनिंग ऑफ सेटल्ड लाइफ. थाउजेंड ऑफ ईयर्स लेटर वन मॉर्निंग, मतलब वो जो हमने बात की वो 12,000 ईयर्स पहले की बात थी, राइट, गोमाटू की. एंड नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट थाउजेंड ऑफ ईयर्स लेटर, मतलब थाउजेंड ऑफ ईयर्स के बाद की हम लोग बात कर रहे हैं. वन मॉर्निंग इन अ स्मॉल विलेज, जोमा वॉज सिटिंग आउटसाइड हर हट. वन गर्ल वॉज देयर एंड द नेम ऑफ दैट गर्ल वॉज जोमा एंड शी वॉज सिटिंग आउटसाइड हर हट. She made fire using wood for warming the food. Now see, invention of fire was already done. जो fire है उसके use से क्या कर रही थी, तो she was sitting outside her hut. उसकी जो hut थी उसके बाहर बैठी थी. She made fire using wood for warming the food. जो food था उसको गर्म करने के लिए, warm करने के लिए वो क्या करती है, fire के use से वो warm करती है. Means we can say earlier हम लोगों ने वहाँ पर देखा था गोमाटो वाले में कि वो जो क्या करते थे, दे वो ईट, दे यूज टू ईट एनिमल्स और इवन वी कैन से जो रूट्स होते हैं, फ्लावर्स होते हैं वो, बट विदाउट द हेल्प ऑफ फायर. पर यहाँ से क्या होता है दैट दे यूज फायर फॉर कुकिंग, यहाँ से उन लोगों ने कुकिंग करना स्टार्ट किया. इट वॉज़ अ प्लीजेंट मॉर्निंग एंड द एंटायर विलेज वॉज वेरी एक्टिव. ओके, नाउ वी हैव द एग्जैक्ट पिक्चर ऑफ सोसाइटी हियर. इट वॉज अ प्लीजेंट, प्लीजेंट मतलब ब्यूटीफुल, बहुत अच्छी मॉर्निंग थी एंड द एंटायर विलेज वॉज वेरी एक्टिव. द होल विलेज, ओके, द होल विलेज वॉज वेरी एक्टिव. द वुमन वो मिल्किंग काउज एंड गॉड्स इन द कॉर्ट यार्ड्स. कॉर्ट यार्ड्स मतलब आपको पता होगा जहाँ पर हम डोमेस्टिकेटिंग जो एनिमल है डोमेस्टिकेट उनको रखते हैं. ओके, सो What was the work of women? So they were milking the cows and goats. Some men were sharpening their agricultural tools like sickle as they would soon need them to cut crops in the fields. See, from here we have the exact idea of farming also. Okay, women apna kaam karti thi like milking the cows and the goats and some men were sharpening. Sharp karna matlab ekdam hi sharp karna. मीन्स वी कैन से उसको रेडी करना. देर एग्रीकल्चरल टूल्स, एग्रीकल्चरल टूल्स मतलब द टूल्स और थिंग्स विच वी कैन यूज इन एग्रीकल्चर और फार्मिंग, लाइक सिकल. सिकल आपने, आप सबने देखा होगा जो ग्रास कट करने के लिए यूज़ होता है, ऐसा होता है. ओके, तो उसको शार्प कर रहे थे. वाई? बिकॉज दे वुड सून नीड देम टू कट देयर क्रॉप्स इन द फील्ड्स. नाउ दे हैव द क्रॉप्स इन देयर फील्ड्स और वी कैन से फार्म, सो टू कट देम, okay, they need the sickle and that's why they were sharpening their agricultural tools. Some were making clay pots and baking them in the sun. See, from here we have the exact idea of the vessels also. So some were making clay pots, pots banate the clay ka use karke and baking them in the sun. See, aaj bhi aap logon ne shayad dekha hoga ki jo bricks hum log banate hain matlab ईंट, तो उसको क्या करते हैं, पहले मिट्टी से बना के उसको जो गर्म की जाती है ताकि वो क्या बन जाए, एकदम स्ट्रॉन्ग बन जाए, मतलब बेक किया जाता है. तो यहाँ पे वो लोग जो क्ले पॉट्स बनाते थे वो किस में बेक करते थे, तो सन, सन की जो लाइट होती थी वहाँ पे. राइट नाउ वी हैव द सेपरेट प्लेसेस जहाँ पे हम उसको क्या करते हैं, हीट दे के उसको बेक करते हैं, बट अर्लियर दैट फैसिलिटी वॉज नॉट देयर. सो दे बेक देम इन द सन, सन की जो लाइट होती थी, सन लाइट, उसके अंदर वो लोग बेक करते थे. जोमास ब्रदर डाकू वॉज बिजी ड्राइविंग अवे द बर्ड्स विच केम टू ईट देयर राइप क्रॉप्स. और उसका जो ब्रदर है, ही वॉज बिजी ड्राइविंग अवे, ड्राइविंग अवे मतलब वहाँ से निकालना, किसको, तो बर्ड्स, विच कम टू ईट देयर राइप क्रॉप्स. राइप मतलब रेडी, जो पके हुए क्रॉप्स थे. नाउ डेफिनेटली उन लोगों ने फार्मिंग करना स्टार्ट किया, तो जब क्रॉप रेडी हो जाते हैं तो मे बी पॉसिबिलिटीज़ आर देयर कि जो बर्ड्स होते हैं वो खाने के लिए आए, जैसे हम आज भी देखते हैं. तो वो क्या कर रहा था, उसका ब्रदर वो बर्ड्स को वहाँ से निकाल रहा था. सम पीपल वर टेकिंग गॉट्स टू ग्रेस, ग्रेस करना मतलब जो फील्ड में जो भी होता है ग्रास वो सब खाने के लिए लेके जाना. तो आधे लोग क्या कर रहे थे कि जो गॉड्स थे उसको ग्रेजिंग करवाने के लिए लेके जा रहे थे. मीन्स वी हैव द परफेक्ट पिक्चर ऑफ सोसाइटी हियर. द वुमन हैड द सेपरेट वर्क लाइक मिल्किंग द काउज एंड गॉड्स इन द कॉर्ट यार्ड्स.
Then men were sharpening their agricultural tools and sickle and prepared themselves for cut the crops. If we are talking about the lifestyle, so they started making clay pots and bake them in the sun. Then some were like busy in the cutting of the crops and all that things. Even gods graze means they started the use of like वहाँ से फार्मिंग स्टार्ट हो गई. डिफरेंट डिफरेंट जो एनिमल्स है उसका यूज़ करके उन लोगों ने अपनी जो लाइफस्टाइल है वो सेट कर दी. जोमास हट वॉज द हब ऑफ ऑल द एक्टिविटीज इन द ट्राइब बिकॉज हर फादर वॉज द लीडर ऑफ द विलेज. ओके, हब मतलब वी कैन से मेन, जहाँ पे कोई चीज़ होती है. तो मेन एक्टिविटी का हब किसका घर था? तो जोमा का. वॉट वॉज द रीज़न? बिकॉज हर फादर वॉज अ लीडर ऑफ द विलेज. डेफिनेटली उसके जो फादर थे वो लीडर थे. राइट नाउ इफ देन आफ्टर इफ यू आर टॉकिंग तो किंग सिस्टम आती है. देन राइट नाउ वी हैव द गवर्नमेंट सिस्टम. ओके, तो वो लीडर थे. तो जो भी एक्टिविटीज़ होती थी वो हब में होती थी. मतलब वी कैन से वो ग्रुप में ज़्यादा होती थी. अ लेडी कॉल फॉर जोमा एंड टूक हर अलोंग टू वॉश द कैटल. A lady called Joma and took her along to wash a cattle. So at the same time, Joma called a lady and both took the animals to the river to wash the cattle. Cattle मतलब we can say जो domesticating animals होते हैं वो. Joma enjoyed swimming in the river while the other took care of the cattle. Definitely she was the daughter of the leader. जो लीडर थी उसकी डॉटर थी तो वो काम नहीं करती थी. सी वॉज लाइक एन्जॉयड स्विमिंग इन द रिवर वाइल अदर्स टुक केयर ऑफ द कैटल. वो लोग कैटल को लेके जाते हैं तो वो क्या करती है? स्विमिंग एन्जॉयड करती है. और बाकी के क्या करते हैं? टुक केयर ऑफ द कैटल. जो कैटल थे उसकी ध्यान रख रहे थे. सम वुमन प्रिपेयर्ड बिग क्ले पॉट्स टू स्टोर ग्रेन्स वाइल अदर्स वर बिजी वीविंग द बास्केट. सी From here we have the specifically work of the we get the specific work of the woman also, that some woman prepared the big clay pots. Clay pots, what was the reason why they prepared the big clay pots? To store the grains. Store जो अभी तो उन लोगों ने farming start कर दिया तो जो भी crops होते थे वो कट करके स्टोर करने के लिए वो लोग क्या करते थे? क्ले पॉट्स बनाते थे. While others were busy in weaving basket. Weave करना मतलब to make. अभी भी आप लोगों ने देखा होगा कि इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द जंगल एरियाज़ और बैकवर्ड पीपल तो दे आर कनेक्टेड विद द होम मेड इंडस्ट्रीज. तो वो लोग बास्केट्स बनाते हैं, फिर डेकोरेटिंग जो चीज़ें होती है वो बनाते हैं. तो हाथ से वो लोग क्या कर रहे थे? बास्केट भी बना रहे थे. दिस एंटायर ट्राइब वॉज बिजी प्रिपेयरिंग फॉर द न्यू क्रॉप एंड फाइनली मीन्स वी कैन से इन शॉर्ट दे ऑल वर बिजी इन प्रिपेयरिंग द न्यू क्रॉप. न्यू क्रॉप होने वाला था तो सारी जो प्रिपरेशन थी वो कर रहे थे. वैसे हमने देखा कि शार्पनिंग ऑफ टूल्स, देन आफ्टर क्ले पॉट बना रहे थे. तो वो सारी जो है वो क्या था कि न्यू क्रॉप के प्रिपेयरिंग कर रहे थे. स्लोली डार्कनेस डिसेंडिंग ऑन द विलेज. द कैटल रिटर्न आफ्टर ग्रेजिंग एंड सेटल डाउन फॉर द नाइट इन दर शेड्स. नाउ सी इट वॉज द नाइट टाइम. तो जो कैटल थे मतलब एनिमल्स थे जो ग्रेस करने के लिए लेके गए थे, मतलब जो ग्रास किया वो जो भी एक्टिविटीज़ के लिए लेके गए थे, दे सेटल डाउन फॉर अ नाइट इन देयर शेड्स. जहाँ पे उन लोगों का एग्जैक्ट पोजीशन थी वहाँ पे वो क्या हो जाते हैं? सेटल्ड हो जाते हैं. द चिल्ड्रन ऑल्सो रिटर्न होम एंड सेटल डाउन टू लिसन टू स्टोरीज फ्रॉम देयर ग्रैंड पेरेंट्स. इवन द चिल्ड्रन ऑल्सो रिटर्न होम एंड सेटल डाउन to listen the stories from their grandparents. जो उन लोगों के ग्रैंड पेरेंट्स थे उन लोगों से क्या करते हैं? स्टोरी करने के लिए वो वहाँ पर सेटल हो गए थे. The only sounds that could be heard were the voice of the grandparents as they narrated the story to young ones and bleating of the gods and pounding of grains by the woman folk. Now totally we can have the scene of night. तो कौन सा आवाज़ सुनाई दे रहा था? So it could be heard the voices of grandparents as they narrated. To narrate करना मतलब कहना. जो जो बच्चे थे उन लोगों को stories कह रहे थे तो उसका आवाज़ and bleating of the gods मतलब जो gods का आवाज़ होता है that is bleating and pounding of grains by the woman folk. Folk मतलब a group. Now grain होता है तो एक stick होती है, heavy stick, and with the help of that stick वो क्या करते हैं? जो grains होते हैं उसको proper तरीके से करते हैं.
आई मीन टू से कि यहाँ से पकड़ना होता है, जैसे आपने देखा होगा कि विलेज में जाते हैं तो विद द हेल्प ऑफ द स्टिक, जिसे आप लोग जो ग्रेन है उसको सेटल करोगे तो आवाज़ आता है, दैट इज़ पाउंडिंग. The change which come about in the lifestyle of the people within 7,000 years is evident from these two stories. And जो भी change हमने देखा गोमाटो की और जो दूसरी story में, okay, so that was the time of 7,000 years. और वो दोनों story के evidence से हम जान सकते हैं that which was the main changes over there. Now see, some of the points are there that discuss and write. So, do you find any similarity in the lifestyle of Gomato and Zoma? So, we can say कि both have the group. दोनों की story में हम लोगों ने क्या देखा कि groups थे. How was the lifestyle of Zoma different from Gomato? तो Gomato की lifestyle हम लोग देखे तो Gomato की lifestyle में क्या था कि कोई perfect settled place नहीं था, okay? And in the lifestyle of Zoma, तो उन लोगों का जो place था वो fixed था and even they were turned towards the farming and even domesticating of animals also. Write down your daily routine and how different it is from the life of Gomato and Zoma. So that is totally different. Okay, we have the settled place to live. Then after, if we are talking about the lifestyle, so that is also different. Even cooking style, that is also different. You must have observed that there is a world different. There is a world of difference between two lifestyle and that of Zoma and Gomato. Totally the lifestyle was changed. You must have also noticed that the people of Zoma's village were involved in agriculture and cattle breeding. We have already discussed about the lifestyle of Zoma's village, that they involved in agriculture. Un logon ne agriculture start kiya and cattle rearing bhi start kiya. And we don't have the similarity or we don't have that topic in the lifestyle of Gomato. Now one picture is here for you. कि जो अर्ली ह्यूमन्स थे, यू कैन सी हियर दैट सम आर शार्पिंग द, मतलब दे आर मेकिंग द टूल्स और विद द हेल्प ऑफ टूल्स वो लोग अपना जो हर्ट है और वी कैन से शेल्टर है वो बना रहे हैं. देन आफ्टर द अनदर वन इज़ दैट कि वो लोग केव में लाइक कोई टूल है वो बना रहे हैं एंड इवन यू यू कैन सी दैट दे आर इन द केव. ओके, सो दैट इज़ द लाइफ स्टाइल. Then after, if we are talking about some of the information, so early humans lived in a jungle and were afraid of bigger and stronger wild animals. That is the common thing, that they lived in a jungle. So afraid of matlab darna, wo jo big animals the unse darte the. Earlier they had no house to live in and they spent their time to the trees or hide themselves behind the bushes. Earlier they don't have house टू लीव, मतलब रहने के लिए कोई जगह नहीं थी, तो वो लोग कहाँ पे अपना टाइम स्पेंड करते थे, तो ट्रीज के ऊपर या तो छुप के. बट इट कुड प्रोवाइड देम सिक्योरिटी फ्रॉम द वाइल्ड एनिमल रेन विंटर एंड हीट, सो दे स्टार्टेड लिविंग इन द केव्स. अर्लियर दे यूज टू लीव ऑन द ट्रीज एंड इवन दे हाइड देमसेल्व्स बिहाइंड द बुशेस, बट देन आफ्टर एज टाइम पास दे स्टार्टेड लिविंग इन द केव्स एंड हाउ द केव were helpful to them. So the caves protect themselves from the wild animal, rain, winter and even sun heat. As food and clothes in the basic necessity of human, they started wrapping trees, tree leaves and animal skin over their body to protect themselves from cold and heat. Now what happens? See, कि basic necessity है cloth, तो वो लोग क्या करते थे, जो trees के leaves होते थे उसको wrap करते थे और जो animal skin होती है वो उसको यूज़ करते थे, जिसके यूज़ से उन लोगों को कोल्ड एंड इवन हीट मिलती थी. बट दे नीडेड फूड एज टू लिव, दे डू नॉट नो हाउ टू ग्रो क्रॉप्स इन द फील्ड्स एंड फाइंडिंग फूड वॉज नॉट ईजी. पहले उन लोगों को पता नहीं था कि कैसे क्रॉप्स को ग्रो किया जाए, पर हमने जैसे जोमा में देखा तो उन लोगों को फिर समझ में आ गया था. इन सर्च ऑफ फूड दे हैड टू गो फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. अर्लियर दे यूज टू ईट फ्रूट्स फ्रॉम ट्री एंड रूट प्लांट्स, देन दे स्टार्टेड हंटिंग एनिमल्स फॉर फूड, जैसे हमने गोमाटो में देखा, ओके, एंड जोमा में देखा. आई होप इट इज़ क्लियर टू यू एंड फॉर द नेक्स्ट टॉपिक द नेक्स्ट वीडियो विल बी देयर. And if you like the video, then please like it. And if you have any doubt, then please write in comment box. So I will be there to
give the answer and to solve your queries. Thank you for watching this video and have a nice day.